अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज वकार अहमद एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल सिस टीवी सेंटर। दोस्तों, आज की वीडियो जो है वो बहुत ज़्यादा खास होने वाली है और इसके खास होने की वजह ये है कि आज की वीडियो में मैं एक बहुत ही बड़ा मसला सिक्योरिटी कैमरा से रिलेटेड डिस्कस करने वाला हूं, जो कि मेरे वो तमाम नाजरीन, मेरे वो तमाम दोस्त जिन्होंने सिक्योरिटी कैमरास अपने घर में, गोदाम में या कहीं भी अपने प्रीमिसेस के अंदर लगाए हुए हैं, मे भी वो ये फेस कर चुके हों या फेस कर रहे हों और मे बी इन फ्यूचर वो इसे फेस करें। तो आज की वीडियो में जो है वो हमारे पास टोटल 3 क्वेश्चन है, ठीक है। और पहला सवाल तो ये बनता है कि एक मसला है क्या, ठीक है। जबकि दूसरा सवाल ये बनता है कि होता क्यों है, मतलब इसकी रीज़न क्या है इसकी। और तीसरा सवाल हमारा जो है वो ये बनता है कि इसको सोल्व कैसे करना है। तो आज की वीडियो में हम ये तीनों सवालों के जवाब आपको देंगे, लेकिन वीडियो आगे बढ़ाने से पहले हमेशा की तरह हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल के आइकन पे भी लाजमी क्लिक कीजिएगा ताकि हमारी नोटिफिकेशन वीडियो की आपको टाइम पे मिल सके। और अगर हमारी वीडियोस आपको अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ भी इंफॉर्मेशन शेयर कीजिएगा। चलें जी, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों, अपने पहले सवाल से हम आगाज़ करते हैं। तो दोस्तों, सबसे बड़ा मसला जो लोग फेस करते हैं जिन्होंने सिक्योरिटी कैमरास अपने घरों में, गोदामों में या अपनी दुकानों वगैरह में लगाया हुआ है, वो है डीवीआर का बीप करना, ठीक है। और क्वाइट इरिटेटिंग थिंग है ये, क्योंकि अगर बार बार एक चीज़ बीप करती रहती है ना, तो लोग जिन्होंने सिक्योरिटी कैमरास लगवाए, एक तो उन्हें कोई आइडिया नहीं होता इसकी सेटिंग वगैरह का, जिसकी वजह से जो है ना उन्हें बंद भी करना नहीं आता और वो सारा दिन जो है ना आवाजारी में गुजारते हैं कि यार इसको तो बंद करें ना, या डीवीआर का स्विच ऑफ कर देंगे बैग से कि यार इसको चुप कराएं, लेकिन फिर सिक्योरिटी का मसला भी बन जाता है। और अभी हमारा दूसरा सवाल ये है कि ये होता क्यों है। तो वजह तो ये है कि आपके डीवीआर के अंदर, अगर आप जब भी कोई एक नया डीवीआर इंस्टॉल करते हैं विदाउट हार्ड ड्राइव, मतलब हार्ड ड्राइव आप इसमें नहीं लगाते, तो बाय डिफ़ॉल्ट इसके अंदर इवेंट और अलार्म, एक या कह लें आप उसे, वो ऑन होता है, इनेबल होता है, जिसकी वजह से आपको ये बीप बार बार सुनाई देती है। तो अभी लोग कुछ कह रहे होंगे कि भाई ये तो झूठ बोल रहे हैं क्योंकि हमारे तो हार्ड ड्राइव भी लगी हुई है और फिर भी ये बीप कर रहा है। तो भाई तो रुको जरा, सबर करो। कि जिन लोगों के हार्ड ड्राइव लगी हुई है ऑलरेडी आपके डीवीआर के अंदर और फिर भी ये बीप कर रहा है, तो उसका मतलब ये होता है कि आपके हार्ड ड्राइव डीवीआर में जो लगी हुई है वो ख़राब हो चुकी है या उसकी हेल्थ कम हो चुकी है, जिसकी वजह से जो है वो डीवीआर आपकी हार्ड ड्राइव को डिटेक्ट नहीं कर रहा और ये अलार्म ऑलरेडी ट्रिगर हो जाता है उसकी वजह से, ठीक है। तो ये दो रीजंस हैं कि क्यों ये होता है। इसके अलावा ये तीसरा सवाल हमारा ये था कि हाउ वी कैन सॉल्व दिस प्रॉब्लम, मतलब इसको हम हल कैसे करेंगे मसले को। तो उसके लिए जो है वो हम अपने डीवीआर की तरफ चलते हैं। आपको मैं बताता हूँ इसकी सेटिंग से कहाँ से आप जाके इसको डिसेबल कर सकते हैं इस बीप को, और इससे जान छुड़ा सकते हैं हमेशा के लिए। चलें अपने डीवीआर की सेटिंग की तरफ चलते हैं। तो दोस्तों, ये हमारा डीवीआर है हाइकवियन का, ठीक है। अभी हम इसको लॉगिन करते हैं। सबसे पहले तो आपने अपने लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद हमारे सामने कुछ ऐसा व्यू आएगा, ठीक है। ये एक नया सॉफ्टवेयर जो हाइकवियन का नया डीवीआर आ रहा है, उसमें ये अपग्रेडेड सॉफ्टवेयर है, तो वो मैं यूज़ कर रहा हूँ, उसमें आपको बता रहा हूँ। आपने यहाँ पे ऊपर कॉन्फ़िगरेशन का होगा साइन, इस पर क्लिक करना है और देन आपके लेफ़्ट पे जो है ना ये सिस्टम है। सिस्टम में आप जाएंगे, आपको सबसे पहले जनरल नज़र आएगा, यूज़र, देन एक्सेप्शन। आपने एक्सेप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देखेंगे कि इवेंट हिंट पे टिक का निशान है, ठीक है। और ऑडिएबल वार्निंग पे भी ये टिक हुआ है। आपने क्या करना है, सबसे पहले तो इसे टिक यहाँ से ख़त्म करना है और यहाँ से आल सेलेक्ट करके इसके ऑडिएबल वार्निंग भी ख़त्म कर देनी है। देन आपने नीचे से अप्लाई कर देना है। इससे ये होगा कि आपके जितने भी ट्रिगर हैं, जितने भी, मतलब ये यहाँ पे शो कर रहा है एरर का, फुल का, जितने भी शो कर रहा है, ये सारे डिसेबल हो चुके हैं। अब आपको इसकी आवाज़ नहीं आएगी। इसका एक फ़ायदा भी है और एक नुकसान भी। नुकसान सबसे पहले आपको बता देता हूँ, वो ये है कि एक तो ये सबसे ज़्यादा आपको आवाज़ तंग बहुत ज़्यादा करती है, इरिटेट करती है। और फ़ायदा ये है कि जब आपकी हार्ड ड्राइव कभी अगर आपने इसे ऑन किया हुआ है और हार्ड ड्राइव आपकी कभी जो है वो एरर आ जाता है, हार्ड ड्राइव में रिकॉर्ड करना छोड़ जाती है, तो ये आपको इंडिकेट करता है कि आपकी हार्ड ड्राइव में एरर आ चुका है। हो सकता है कि आपको वैसे पता ही ना लगे कि हार्ड ड्राइव ख़राब है और रिकॉर्ड नहीं कर रही, और कोई खुदा ना खास्ता कोई ऐसा हादसा हो जाता है तो उसमें वो रिकॉर्ड ही ना हो आपके। तो ये इसका एक फ़ायदा भी है और एक नुकसान भी है। तो इस तरह आप इसे जो है ना डिसेबल कर सकते हैं। इनेबल करना हो तो इसे टिक करके
ऑडियो एबल वार्निंग को टिक कर लें और अप्लाई कर दें, तो ये दोबारा से लेट्स सपोज इस तरह कर लें इसे और इसे अप्लाई कर दें दोबारा से, ये आपको वार्निंग देना शुरू कर देगा, दोबारा से बीप स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी और हमारी वीडियो देखने के बाद अगर आपका मसला सॉल्व हो चुका है तो ये अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इससे फ़ायदा उठा सके। इंशाल्लाह सिक्योरिटी कैमरा से रिलेटेड इंफॉर्मेशन वाली वीडियोस लेकर मज़ीद आपकी खिदमत में हाजिर होते रहेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।